हमें भी कहानी सुनाओ ना। हाँ हाँ, क्यों नहीं। एक चिड़िया अनेक चिड़िया, बादलों को छूती सयानी चिड़िया, दाना चुगने बैठी चिड़िया। फिर एक दिन जंगल में चिड़ियों का शिकारी घुस आया था। चिड़ियों को पता न था शिकारी ने जाल बिछाया था। ओए माँ, फिर क्या हुआ? चिड़िया पकड़ी गई क्या? हिम्मत से कर जुट जाए तो, मिलजुल के कर काम करे तो, कोई काम भी मुश्किल ना हो, कोई काम भी मुश्किल ना हो। 1 2 3, चतुर चिड़िया सयानी चिड़िया, साथ मिलकर जाल उठाकर उड़ गई चिड़िया। दूर कहीं जंगल में चिड़ियों के दोस्त चूहे रहते थे, और उन्होंने चिड़ियों का जाल खुद डाला। तो देखा तुमने, जब सब एक हो जाएं तो कितना मजा आता है। एक चिड़िया अनेक चिड़िया, चू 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 करती उड़ती चिड़िया। एक चिड़िया अनेक चिड़िया,